तमाम वीडियो देखने वालों को शागिर्द मिनिस्ट्री पाकिस्तान के वाइस चेयरमैन जनाब काज़िम जदून साहब की तरफ से सलाम कबूल हो। शागिर्द मिनिस्ट्री चर्च जो एक्सपो सेंटर के सामने ज़ेर तामीर है, उसकी स्टेज का काम आखिरी मराहिल में पहुंच चुका है, तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। सिर्फ स्टेज को लेवल किया जा रहा है, दीवार मुकम्मल हो चुकी है और कुर्सियां भी स्टेज के ऊपर आना शुरू हो गई हैं। आज 8 तारीख़ है, 10 तारीख़ को इस चर्च की ओपनिंग हो रही है और चर्च की ओपनिंग के लिए चेंज लाइफ असेंबलीज चर्च के चेयरमैन और फाउंडर पास्टर बरनबास सरदार साहब चर्च का इफ्तिताह करेंगे और इसके अलावा और बहुत से पास्टर साहिबान इस तकरीब में शरीक होंगे। आप तमाम सुनने वालों से, देखने वालों से गुजारिश है कि वो भी इस प्रोग्राम में, इस इबादती प्रोग्राम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और इबादत में आएँ ताकि आप भी खुदा की बरकत से फैज़याब हो सकें। इसके अलावा इस इबादत में शिफाया दुआ भी की जाएगी। आप अपने बीमारों को भी ला सकते हैं ताकि आपकी ज़िंदगी में भी खुदा का जलाल ज़ाहिर हो और आप भी खुदा को अपना नजात दहिंदा मानकर उसको अपने दिल में जगह देने के काबिल हो सकें। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आपको इनवाइट किया जाता है, दावत आम है, आप आएँ और खुदा के घर को इज़्ज़त दें, खुदा के खादमों को इज़्ज़त दें और खुदा का कलाम सुनकर अपनी ज़िंदगी को तब्दील करें। शुक्रिया। ये स्टेज इस वक्त लेवल किया जा रहा है, आखिरी तमीर के आखिरी मराहिल में है। हमारे उज़मान भाई हैं जिन्होंने शुरू से लेकर अब तक बेगर्ज़ चर्च के लिए खिदमत की है, स्टूडेंट हैं और सख्त गर्मी में भी बड़ी जानफशानी के साथ तगदो करते हुए और कहीं पर भी अपने आप को थका हुआ या ऐसा कुछ महसूस नहीं होने दिया और खुदा के घर के लिए अपने आप को पूरी तरह इन्होंने तैयार किया और कोई कसर नहीं उठा रखी है मेहनत में। इन्होंने आज भी सख्त गर्मी में लगे हुए हैं। खुदा इनको बहुत ज़्यादा बरकत दे, खुदा इनको और ज़्यादा ताकत दे ताकि ये और ज़्यादा खुदा की खिदमत कर सकें। इन्होंने हाथ के वसीले से, अपनी मेहनत के वसीले से इस चर्च में अपना कंट्रीब्यूशन किया है। हमारे मुस्लिम भाई भी बहुत ज़्यादा इस चर्च की तामीर के लिए डोनेशन दे रहे हैं, हम उनके भी मशकूर हैं और ज़्यादा लोग जो हैं वो होंठों के ज़रिए से इस चर्च के लिए मदद कर रहे हैं, यानी दुआ के ज़रिए से। कुछ लोग अपने हाथों से इस चर्च की मदद कर रहे हैं और कुछ लोग अपनी जेबों के ज़रिए से इस चर्च की मदद कर रहे हैं। तो हम उन तमाम अफराद के मशकूर हैं जो इस चर्च के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। तो मेरी आपसे एक मरतबा फिर गुजारिश है, दावत आम है, आप आइए, ज़रूर आइए। आप सबको दावत दी जाती है 10 मई 2017 बरोज़ बुध शाम 7 बजे। खाने का इंतज़ाम भी होगा। जो एक्सपो सेंटर के सामने मदरसा स्टाफ है वहाँ पर पहुँच सकते हैं, पहुँचें, हमें फ़ोन करें, हम ज़रूर आपको रिसीव करेंगे अगर फ़र्स्ट टाइम आ रहे हैं तो मुझे इजाज़त दीजिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफ़िज़।